ये वादियाँ देखिए, ये बर्फ पूरी सफ़ेद सफ़ेद चादरों से ये वादियाँ बिछी हुई हैं। कितना खूबसूरत पल है यहाँ पे, मतलब यहाँ से आने का मन नहीं करा, लेकिन रात में थोड़ा सा मुझे ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो गई, जिसकी वजह से जो मैं थोड़ा सा टेंशन में आ गया था। ठीक है, आइए अब हम लोग रुख करते हैं सोलोंग वैली की तरफ। लेट्स गो Go for stretching. बाय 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 बाय। थोड़ा ऐसा लेना बर्फ, कॉर्नर ली कॉर्नर। हाँ ले रहे हैं। आइए अब निकलते हैं, चलिए आइए। हो गया।